नमस्ते साथियों। शरीर शोधन की क्रियाओं के विषय में आज हम बात करेंगे रबड़ नीति के बारे में। तो जब हम रबड़ नीति करते हैं उससे करीब 4-5 दिन पहले तक हम जल नीति करते हैं, ताकि जो जो सेंसेशन होती है, जो नाकों में जो भी छूने से छींक वगैरह या कुछ इस तरह का अजीब सा होता है वो उससे निकल जाता है। जैसे एक आदत सी बन जाती है कि नाक से पानी जा रहा है, तो उसके बाद फिर ये रबड़ नीति करना बड़ा अच्छा रहता है। इसके लाभ वही है जो मैंने जल नीति के पहले बताए थे, सारे वही लाभ है। जैसे बालों का सफ़ेद होना और नजला और नाक की हड्डी बंधना, नाक का मांस का बढ़ना, ये सारी चीज़ें ये दूर करती है। क्योंकि ये जब रबड़ नीति हमारे नाक के माध्यम से जाती है, जो ब्लॉकेज होती है उसको मतलब कि रगड़ते हुए ले जाती है। तो जिस प्रकार से हम कुएं पर जैसे पत्थर पे रस्सी से बार बार खींचते हैं, पुरानी कहावतों में हमने देखा है कि जब एक रस्सी पत्थर को काट देती है तो ये तो नाक के भीतर एक बहुत ही कॉमन सा चीज़ें होती है, जो मांस सा होता है, तो वो धीरे धीरे ये काट देती है और ये अपनी जगह बना देती है। तो इस रबड़ नीति के माध्यम से हम अपने नाक के सारे ब्लॉकेज खोल सकते हैं। जब शुरुआत में मुझे किसी समय, आज से करीब 4 साल पहले, मुझे जब नाकों में मांस बढ़ा हुआ था, डॉक्टरों ने हड्डी बंधना बता दिया था, तब मैं अपने गुरु डॉक्टर भंवर सिंह इंद्रगढ़ के पास गया था और मेरे गुरु ने मेरे पे कृपा करी और ये सारी चीज़ें मुझे सिखाई और मैं स्वस्थ भी हुआ। मेरी नाक की हड्डी भी सीधी हुई और ये जो नाक में मांस बढ़ना बता दिया गया था तो वो भी क्लियर हो गया। तो ये बहुत ही अच्छी सुलभ प्रक्रिया है। इसको जैसे क्या करना है, सबसे पहले पानी में डिप करके रखना है, गर्म पानी में, तब ये मुलायम हो जाए। तब मुलायम होने के बाद इसमें 2-2 टप्पे गाय के घी या बादाम रोगन तेल या कोई भी अपना तेल लेकर और इसको चिकनी करके और अपनी नाक में डाल लेते हैं। नाक में डालने के बाद शुरुआत में 1-2 दिन में तो शायद छींकें आएंगी, और छींकें आए तो निकालना नहीं, जैसे तैसे करके अपना डाल के और फिर अंदर से पकड़ के इसको और बाहर निकालना होता है। बाहर निकालने के बाद इसको ऐसे चलाना होता है। तो इस प्रकार से ये जब चलती है तो वहाँ पे कटाव करती है, कफ को बाहर निकालती है। जहाँ ब्लॉकेज, जिन अंदर छोटी छोटी नसों में जो ब्लॉकेज कफ से भर गए हैं, उन कफों को धीरे धीरे बाहर निकाल देती है। तो ये बहुत ही रामबाण क्रिया है प्राकृतिक चिकित्सा की। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में किस प्रकार से इसको किया जाता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। रबड़ में नीति डालने से पहले अपने गर्म पानी में इसको 5 या 10 मिनट डिप करके रखें ताकि ये मुलायम हो जाए, और उसके बाद अपने पास तेल या घी रखें और इसमें टॉप पे 2 या 3 बूंद डाल दें ताकि ये चिकनी हो जाए। उसके बाद इसको पूरी तरह से चिकनाई बना दें और अपने नाक में ऐसे धीरे से